हेलो दोस्तों, आपका यूट्यूब चैनल अटारी सर्विस एंड ट्रेनिंग सेंटर में स्वागत है। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम वायरिंग डायग्राम और सेंसर टेस्टिंग मेन्यू के बारे में जानेंगे। और यदि आप एक टू व्हीलर मैकेनिक है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि यदि आपके पास कोई कस्टमर BS6 बाइक लेकर आता है और उसमें सेंसर और वायरिंग से संबंधित प्रॉब्लम होती है तो आप उसे आसानी से सही नहीं कर पाएंगे जब तक कि आपके पास प्रॉपर टूल्स नहीं होंगे। तो साथियों, आपके पास इस तरह के वायरिंग डायग्राम और सेंसर टेस्टिंग मेन्यू और साथ ही एक मल्टीमीटर का होना आवश्यक है। तो ये हमारे पास हीरो मोटोकॉर्प की मोस्ट इम्पोर्टेंट बाइकों के वायरिंग डायग्राम है। और ये हमारा HF डिलक्स बाइक के डायग्राम है। इसमें आपको HF डिलक्स बाइक के तीनों डायग्राम देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि सेल्फ स्टार्ट बाइक का, किक स्टार्ट बाइक का है और साथ ही i3s मॉडल का भी आपको वायरिंग डायग्राम देखने को मिलता है। इसी तरह से ये दूसरा डायग्राम है जो कि स्प्लेंडर प्लस का है। इसमें भी आपको तीनों डायग्राम देखने को मिलते हैं, किक स्टार्ट, सेल्फ स्टार्ट और साथ ही i3s। और इसी के साथ ये हमारा एक डायग्राम है जो कि पैशन प्रो का है। इन वायरिंग डायग्रामों में आपको सभी सेंसर के वायरिंग सर्किट को बिल्कुल प्रॉपर रूप से बताया गया है कलर कोड अनुसार, ताकि आप कनेक्शन को आसानी से समझ सकें। और साथियों, इसके साथ हमारे सेंसर टेस्टिंग मेन्यू है जो कि पैशन प्रो, HF डिलक्स, स्प्लेंडर प्लस, साथ ही सुपर स्प्लेंडर, एक्सपल्सर, मेस्ट्रो, एक्सट्रीम और TVS की सभी बाइकों के हैं। और यदि आपको किसी सेंसर को चेक करना है तो उसके लिए आपको सिंपली सबसे पहले सेंसर को सेलेक्ट करना है। जैसे हम यहाँ उदाहरण के लिए स्प्लेंडर प्लस BS6 बाइक के पर्ज वाल को लेंगे। इसमें मुख्य दो वायर लगे हुए हैं, जो कि एक रेड में ब्लैक और दूसरा पिंक वायर है, जैसा कि आप भी देख सकते हैं। फिर आपको सेंसर टेस्टिंग मेन्यू में आना है। इसमें आपको कंप्लीट बताया गया है कि किस तरह से सेंसर के प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस, वोल्टेज और साथ ही कंटिन्यूटी को चेक करना है। तो साथियों, हम यहाँ वोल्टेज को चेक करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले मल्टीमीटर को 20 वोल्टेज DC पर सेट करना है, इस प्रकार से। फिर मेन्यू अनुसार मल्टीमीटर की रेड प्रोब को सेंसर के रेड में ब्लैक वायर के साथ जोड़ना है और साथ ही मीटर की ब्लैक प्रोब को सेंसर के पिंक वायर के साथ जोड़ना है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। और फिर आपको 12 वोल्टेज यानी कि बैटरी वोल्टेज को चेक करना है। यदि वोल्टेज सही है तो आपका पर्जवाल बिल्कुल सही है। तो इस तरह से आप इन वायरिंग डायग्राम और टेस्टिंग मेन्यू की सहायता से आसानी से सभी सेंसर को चेक कर सकते हैं। और यदि आप इन डायग्राम और मेन्यू को लेना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के नीचे हमारी स्टोर का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इन्हें आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो साथियों, मिलते हैं इसी तरह के नए वीडियो के साथ।